Good morning, students. Myself, Dr. Suhina Chatterjee, Assistant Professor of Karim City College, Jamshedpur. Now we are interacting with online classes, online lectures, online videos due to lockdown. So this lecture is basically for UG SEM 3rd Psychology Honor students. Now in this video, I am discuss about the Unit 3 of CC 6. Unit 3 consists of methods of data collection. Methods of data collection are divided in different types of methods, either tools, which is first is case study method, then observation method, then interview method, and last is questionnaire method. We already discussed about the observation method in previous classes. What is the observation method, types of observation, and merits and demerits of observation. Now we are going to discuss about the questionnaire. Questionnaire is also an important tools of data collection for research. Through questionnaire, we collect important informations related to our research topic. So let's start with the questionnaire math. So let's start with the questionnaire. What is the questionnaire and the types of questionnaire, characteristics of questionnaire, and the merits and demerits of questionnaire method. What is questionnaire? Questionnaire is a basic tool of research. It's a basic tool of research. In the simplest way, questionnaire can be defined a list of questions. The questions are normally presented in a very structured way. So, agar hum simple language mein dekhe, to questionnaire kya hai? Ek research tool hai, ek research ki pravidhi hai, jiske sahare hum data, yani information collect kar sakte hain. तो अगर सरल भाषा में हम कहें कि क्वेश्चनर क्या है, प्रश्नावली क्या है, तो हम ये कहेंगे कि प्रश्नावली क्या है, प्रश्नों की एक सूची है जो कि संगठित तरीके से या संगठित वे में किसी के सामने प्रस्तुत किया जाता है और वो उसको उन क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद अपने उत्तर को उसमें अंकित करते हैं. Kerlinger ने क्वेश्चनर को डिफाइन करते हुए कहा है, अकॉर्डिंग टू Kerlinger 2002, क्वेश्चनर इज अ टर्म यूज्ड फॉर ऑलमोस्ट एनी काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट दैट हैज क्वेश्चंस और आइटम्स टू विच इंडिविजुअल्स रिस्पॉन्ड. Kerlinger क्या कहते हैं? Kerlinger कहते हैं कि प्रश्नावली का तात्पर्य किसी भी प्रकार के ऐसे यंत्र से है जिसमें ऐसे प्रश्न या एकांश होते हैं जिनके उत्तर व्यक्ति स्वयं देता है. Bogardus क्या कहते हैं? Bogardus reported that a questionnaire is a list of questions given to a number of persons for answer. Bogardus क्या कहते हैं? प्रश्नावली प्रश्नों की एक सूची है जो कई व्यक्तियों को उत्तर हेतु दी जाती है. So basically a questionnaire is a research instrument which consists of a set of questions. तो basically हम लोग यही कह सकते हैं कि questionnaire एक प्रश्नों की सूची होती है जिसमें lots of questions होते हैं और जो रिसर्च इंस्ट्रूमेंट के तौर पर काम आती है. इन क्वेश्चंस को जिनसे हमें इंफॉर्मेशंस कलेक्ट करना होता है उन्हें देते हैं, वो उन क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और उनका उत्तर वो देते हैं. ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग आते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए गुड क्वेश्चनियर. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ गुड क्वेश्चनियर मतलब क्वेश्चनियर तो बहुत तरह के बनते हैं, लेकिन एक अच्छे क्वेश्चनियर की क्या क्या विशेषताएँ होती हैं देखते हैं. रिलेवेंट फर्स्ट क्या है? रिलेवेंट टू द प्रॉब्लम. A good questionnaire is relevant to the research problem either directly or indirectly. First point क्या कहता है कि questionnaire, जो भी questionnaire हम बनाते हैं, ये research problem से relate होना चाहिए, चाहे ये प्रत्यक्ष रूप से हो चाहे ये अप्रत्यक्ष रूप से. Next point क्या है? Moderate length. कोई भी questionnaire हम बनाएं उसकी लंबाई moderate यानी मध्यम होनी चाहिए, जिसमें मिनिमम 100 क्वेश्चन यानी 100 क्वेश्चन हो, विच टेक मैक्सिमम 30 टू 40 मिनट्स.
जो कि 30 to 40 minutes में ही कंप्लीट हो जानी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अनएम्बिग्यूटी ऑफ वर्ड्स। अनएम्बिग्यूस वर्ड्स आर यूज इन अ क्वेश्चनेयर विच हैव सेम मीनिंग फॉर ऑल पर्सन्स। मतलब क्वेश्चनेयर में ऐसे वर्ड्स का इस्तेमाल होना चाहिए जो सभी उत्तरदाता के लिए या रेस्पोंडेंट के लिए समान अर्थ रखता हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सिंप्लिसिटी ऑफ सेंटेंस। सिंप्लिसिटी ऑफ सेंटेंस मतलब जिस वर्ड्स का, जिन शब्दों का इस्तेमाल क्वेश्चनेयर बनाने में किया जाता है वो शब्द सरल भाषा में होने चाहिए, ताकि प्रश्न पढ़ने वाला जो उत्तरदाता होते हैं जब वो प्रश्नों को पढ़ते हैं तो उन्हें अच्छे से वो समझ में आए। ठीक है, तो फर्स्ट हो गया रिलेवेंट टू द प्रॉब्लम, देन हो गया मॉडरेट लेन, देन हो गया अनएम्बिग्यूटी ऑफ वर्ड्स, एंड लास्ट नेक्स्ट है सिंप्लिसिटी ऑफ सेंटेंस। इसके बाद पॉइंट आता है ऑब्जेक्टिविटी ऑफ क्वेश्चंस। ऑब्जेक्टिविटी ऑफ क्वेश्चंस क्या बताता है, अ गुड क्वेश्चनेयर हैव ऑब्जेक्टिविटी इन क्वेश्चंस। ऑब्जेक्टिविटी मीन्स क्वेश्चंस आर रिलेटेड टू द प्रॉब्लम नॉट टू पर्सन। मतलब हम लोग जब भी कोई क्वेश्चनेयर बनाएं वो क्वेश्चंस सब्जेक्ट मैटर से रिलेट होना चाहिए, यानी हमारे रिसर्च प्रॉब्लम से रिलेट होना चाहिए, ना कि रिसर्चर से वो संबंधित होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, डेफिनेट सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस। क्वेश्चन शुड बी डेफिनेट सीक्वेंस, इट शुड बी जनरल टू स्पेसिफिक, फॉर्मल टू इनफॉर्मल। मतलब क्वेश्चनेयर में हम लोग जो भी क्वेश्चंस बनाते हैं वो एक सीक्वेंस में हो। सीक्वेंस क्या होना चाहिए, जनरल टू स्पेसिफिक, यानी सामान्य से जटिल की ओर। यानी अगर हम कोई भी क्वेश्चनेयर बनाते हैं तो उसमें शुरुआत में ही, स्टार्टिंग में ही जटिल प्रश्नों को पूछने के बजाय पहले सरल शब्दों में प्रश्नों को पूछा जाएगा और फिर धीरे धीरे हम जटिलता की ओर आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्या है, मिक्स्ड क्वेश्चनेयर। मिक्स्ड क्वेश्चनेयर मतलब क्या है, नेचर ऑफ गुड क्वेश्चनेयर इज मिक्स्ड। मिक्स्ड क्वेश्चनेयर मीन्स ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चंस लाइक स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड, क्लोज, ओपन आर कंसिस्ट इन दिस। जब किसी क्वेश्चनेयर में हर तरह के क्वेश्चनेयर का सम्मिलित रूप होता है, स्ट्रक्चर्ड मतलब पहले से बना हुआ, अनस्ट्रक्चर्ड मतलब एट ए टाइम बनाया हुआ, क्लोज क्वेश्चनेयर का मतलब होता है जब भी हम कोई क्वेश्चंस बनाते हैं तो उसके ऑप्शंस क्लियर कट होते हैं, उनमें से किसी एक को चूज़ करना होता है और अपना आंसर देना होता है। एंड ओपन एंडेड का मतलब होता है कि जब भी हम कोई क्वेश्चंस बनाते हैं तो उसमें जो भी आंसर देना होता है वो उत्तरदाता अपने शब्दों में, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है, वो चाहे 200 शब्दों में चाहे 1000 शब्दों में उसको लिखकर अपना उत्तर को व्यक्त कर सकता है। नेक्स्ट आते हैं हाई रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी। अ गुड क्वेश्चनर हैव हाई रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी इन नेचर। गुड क्वेश्चनर, एक अच्छी क्वेश्चनर की खास विशेषता होती है कि उस पर रिलायबिलिटी और वैलिडिटी होनी चाहिए। रिलायबिलिटी मतलब उसी क्वेश्चनर का इस्तेमाल अगर काफ़ी दिनों बाद भी किया जाए तो वही उत्तर की प्राप्ति होती है जो अभी होगा। और वैलिडिटी का मतलब क्वेश्चनर के द्वारा जिस चीज़ की माप की जानी होती है उसी का माप होना चाहिए। जैसे अगर किसी क्वेश्चनर में किसी स्टूडेंट्स के स्ट्रेस लेवल का मेज़रमेंट होना होता होने के लिए बनाया गया है तो उससे स्ट्रेस का ही मेज़रमेंट होना चाहिए, ना कि उसकी पर्सनैलिटी का। नेक्स्ट है यूज़ ऑफ नॉन सेंटिमेंटल वर्ड्स। इन अ गुड क्वेश्चनेयर अ रिसर्चर यूज न्यूट्रल वर्ड्स विच इज़ नॉट एक्साइट रेस्पोंडेंट सेंटिमेंट्स एंड इमोशंस। मतलब एक क्वेश्चनेयर में या किसी भी क्वेश्चनेयर में वैसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए जिससे रेस्पोंडेंट्स यानी उत्तरदाता के सेंटिमेंट्स और इमोशन में किसी तरह का एक्साइटमेंट आए और वो उत्तर देने से मना कर दे। नेक्स्ट है क्लियर एंड कम्प्लीट इंस्ट्रक्शन। अ गुड क्वेश्चनेयर हैव अ क्लियर एंड कम्प्लीट इंस्ट्रक्शन बिफोर फिलिंग इट अप बाय द रेस्पोंडेंट। जब क्वेश्चनेयर पूरी तरीके से बन जाए सबसे ऊपर में क्लियर एंड कम्प्लीट इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, यानी उनको उन प्रश्नों को किस तरीके से उसका उत्तर देना है इसके बारे में साफ साफ तौर पर इंस्ट्रक्शन यानी निर्देश दिया जाता है। तो इस पूरे सेशन में आपको पूरे अच्छे से व्हाट इज़ क्वेश्चनेयर एंड करेक्टरिस्टिक्स ऑफ क्वेश्चनेयर के बारे में क्लियर किया गया। जब आप इसको सेल्फ स्टडी करेंगे और फिर इन नोट्स को दोहराएंगे तो आपको इसके बारे में अच्छे से
और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि क्वेश्चनर है क्या। नेक्स्ट क्लास में हम आपको बताएंगे टाइप्स ऑफ क्वेश्चनर एंड मेरिट एंड डिमेरिट ऑफ क्वेश्चनर।